एक बार दो बंदरों को लिया गया और दोनों को बड़े बड़े कांच के बॉक्सों में रखा गया और उन दोनों कांच के बॉक्सों को फल के बगीचे में रख दिया गया। एक बॉक्स में फल, सब्जियां और पानी रख दिया और उसमें हवा के लिए एक फैन लगा दिया और दूसरे बॉक्स में कोई भी सुविधा नहीं दी गई। जिस बंदर के पास फल, सब्जियां और पानी था वह उन्हें खाकर वहीं पर सो गया और जिस बंदर के पास कुछ नहीं था उसने उछल उछल कर उसको तोड़ दिया और वो बाहर निकल गया और बगीचे में घूम घूम कर फल खाने लगा। द मोरल ऑफ स्टोरी, जिस इंसान को सब सुविधा मिल जाती है वह अपने कंफर्ट जोन में बंधा रहता है। शायद इसी वजह से आज मारवाड़ी लोग सबसे आगे हैं, क्योंकि उनके पास कोई सुविधा नहीं है, पानी नहीं है, और जिन लोगों के पास पानी और सुविधा है वो खेती पर ही निर्भर रह गए।